أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. وادخلي جنتي آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. بہت شکریہ علامہ ڈاکٹر عابد علی قادری تلاوت قرآن پاک سے انہوں نے ہمارے پروگرام کا آغاز کیا. ناظرین اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی چیزیں بنائی ہیں سب کو ان میں سے بلکہ کچھ چیزوں کو ایک دوسرے پہ برتری دی گئی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے کہ کچھ لوگوں کو کچھ لوگوں پہ برتری حاصل ہے اور کچھ چیزوں کو کچھ چیزوں پہ برتری حاصل دی گئی ہے. جیسے جمعے کے دن کو اگر ہم دیکھیں تو اس کو باقی دنوں پہ برتری حاصل ہے, اسی طرح رمضان المبارک کو باقی 11 مہینوں پہ برتری دی گئی ہے اور لیلۃ القدر کو رمضان کی باقی راتوں پہ برتری دی گئی ہے. اسی طرح انبیاء کرام کو تمام انسانوں پر جو باقی انسان ہیں ان پہ برتری دی گئی ہے, اور انبیاء کرام میں سے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام انبیاء کرام پر برتری دی گئی ہے. اسی طرح جو عورتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح میں رہیں, جنہیں ازواج مطہرات بھی کہتے ہیں اور امہات المومنین بھی کہا جاتا ہے, انہیں باقی عورتوں پر فضیلت اور برتری دی گئی ہے. اسی طرح اگر انہیں ازواج مطہرات میں ہم دیکھیں تو حضرت خدیجہ الکبریٰ انہیں تمام ازواج پر برتری دی گئی ہے, کیونکہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے پہلی زوجہ بھی تھیں اور عورتوں میں سب سے پہلے انہوں نے اسلام بھی قبول کیا تھا. آج ان کا یوم وصال ہے, اس حوالے سے ہم بات کریں گے آج کے پروگرام کے ساتھ, اس نشریات کے ساتھ. میں ہوں آپ کی ہوسٹ عائشہ ذوالفقار. پاکستان کے طول عرض میں جانبین میں طرفین میں بسنے والے جملہ میرے اہلیان وطن, آپ سب کو محمد عارف طیبی کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 10 رمضان المبارک ہے, اور اس ذات والا کا, اس سیدہ کا, ان محسنہ کا آج یوم وصال ہے کہ اس کائنات کو, کائنات کے اندر ہر شخص کو محبوب جو ہیں کریم آقا ہیں, سرکار محبوب ترین ہستی ہیں ہر شخص کی, لیکن میرے آقا کی محبوب ترین ہستی جو ہیں وہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ہیں. سیدہ کا ذکر خیر کرنے سے پہلے, سیدہ کی کیا شان ہے, کیا مقام ہے؟ سیدہ وہ سیدہ ہیں, وہ طیبہ ہیں, وہ طاہرہ ہیں, وہ عابدہ ہیں, کہ سیدہ پاک جو ہیں اپنے مال سے آپ نے اسلام کی مدد کی ہے. تاریخ میں آتا ہے کہ آپ اس وقت کی اتنی مالدار خاتون تھیں کہ جب اشرفیوں کا ڈھیر لگتا تو ایک شخص اگر ایک سائڈ پہ کھڑا ہے, دوسری طرف کھڑا ہونے والا شخص اس ڈھیر کے برابر میں نظر نہیں آتا تھا, اتنا مال آپ کے صحن میں جمع ہوتا مال تجارت کا. وہ سارا اپنے کریم آقا کی بارگاہ میں پیش کر دیا, اور جب پہلی وحی میرے آقا پہ نازل ہوتی ہے تو وہ سیدہ ہی ہیں کہ آپ نے کہا کہ اے پیارے میرے سرتاج, اے میرے کریم, اے صادق الامین, آپ ہی تو ہیں, آپ ہی تو نبوت کے لائق ہیں, آپ صادق الامین ہیں, آپ سچ بولنے والے ہیں, آپ امانت رکھنے والے ہیں, آپ صادق الامین کے لقب سے مشہور ہیں, آپ ہی کو نبوت ملنی چاہیے, میں آپ پر ایمان لاتی ہوں. آپ نے دلجوئی فرمائی سرکار کی, اور آپ ہی وہ خوش بخت ہیں, آپ ہی وہ حسین و جمیل, وہی ہم سب کی ماں سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا, کہ آپ کے فتح اطر سے ہی آل رسول پاک جو ہے وہ سیدہ طیبہ طاہرہ مجھ سیدہ زہرہ پاک سلام اللہ کی والدہ, کیا شان ہے. اور اگر ہم آپ کی بات کریں تو
जब आप दुनिया से तशरीफ लेके जाती हैं उस वक्त, क्योंकि जनाजे का जो है वो हुक्म नहीं आया था और साथ उस वक्त जो है नमाजों का भी उस वक्त हुक्म नहीं आया था, रमजान करीम थे लेकिन रोजों का रोजे फर्ज नहीं हुए थे उस दौरान, तो ये जो आपके सीरत पाक पे बात करें कि औरत को जो है अपने शोहर पर जो है वो माल किस तरह जो है वो खर्च करना चाहिए, और फिर आपकी सीरत पाक से हमें क्या जो है वो दर्स मिलता है, और हमारी बहनों को, बेटियों को, माओ को आपसे क्या दर्स मिलता है। आज 10 मुहर्रम है, 10 रमजान मुबारक है, और आज हम आपकी सीरत पाक पे बात करेंगे। आपकी जो है हिजरत से जो मक्का पाक का जो दौर था, जब कुफार जुल्म कर रहे थे, जब कुफार जो है सरकार को तंग किया करते थे, तो सैयदा पाक किस तरह जो है वो दिलजोई फरमाया करती थी। पैनल की तरफ जाएंगे, आज हमारे पास खूबसूरत दो मेहमान हैं आज के इस मौजू पर बात करने के लिए। अल्लामा डॉक्टर आबिद अली कादरी हमारे साथ हैं, रोज की तरह आप तशरीफ फरमाएं, मुस्कुराते चेहरे के साथ खुश आमदीद कहेंगे, अस्सलाम वालेकुम। उनके साथ मौजूद हैं अल्लामा मौलाना मुशर रहीमी साहब, आपको भी खुश आमदीद कहेंगे। गोशा नात में कोशिश हम करते हैं कि नात की खुशबू हम बच्चों के अंदर भी ये मोहब्बत जो है वो हम फैलाएं। हमारा पैगाम मोहब्बत है कि नात के रंग जो है बच्चों के अंदर भी आए। तो अबू बकर साहब हमारे साथ हैं, कमसन सनाखा, हमारी कोशिश है कि इनकी भी नात पाक शामिल करेंगे। स्पॉन्सर्स का पहले जिक्र कर लेते हैं क्योंकि उनके तवस्सुत से खूबसूरत महफिल आप तक पहुंचती है। जमजम मॉल्स हमारे स्पॉन्सर्स हैं, साथ गोल्डन स्टैंड अपार्टमेंट्स जो नाम है एतमाद का, वो भी हमारे स्पॉन्सर्स हैं। साथ हम बात करें हिल्स की, बात करें मिल्लत सेक्युलर की, बात करें और वीवो जूस हमारे स्पॉन्सर हैं, साथ अलीन पेंट्स खूबसूरत नशरियात को आप तक पहुँचाने का जरिया बन रहे हैं। हम नात पाक शामिल करते हैं बेटा, बिस्मिल्लाह कीजिए। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, खुदा करे कभी तैबा से ये पयाम आए, खुदा करे कभी तैबा से ये पयाम आए, दरूद सही यदि कौनैन के वसीले से मेरी जुबान पे आका तेरा ही नाम आए, मेरी जुबान पे आका तेरा ही नाम आए, गुलाम ज़हरा हूँ मैं तो अली का नो हमेशा पंज तनी निस्बत ही मेरे काम आए, हमेशा पंज तनी निस्बत ही मेरे काम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोजे से, वो फिर कहेंगे के वापिस मेरा गुलाम आए, वो फिर कहे वापिस मेरा गुलाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, मैं देखता ही रहूं बस उनके रोजे को,
मैं देखता ही रहूं बस उनके रोजे को। जनाब ज़हरा का सदका कोई ऐसी शाम आए, जनाब ज़हरा का सदका कोई ऐसी शाम आए। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए। माशाल्लाह माशाल्लाह खूबसूरत है लेकिन आवाज बहुत प्यारी है। माशाल्लाह आवाज बहुत प्यारी है और आज का हमारा मौजू भी बहुत खूबसूरत है। और मामा साहब आपसे आगाज करते हैं कि सैयदा पाक की जो है आप जब हुजूर के अकद में आती हैं उनसे पहले आपके जो है वो क्या हालात हैं, क्या उसके तारीख में क्या बताती हैं, क्या फरमाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान अजीज में रब तआला ने इरशाद फरमाया, अन्नबीजु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। जैसे कि आपने इंट्रो में भी बात की कुरान मजीद की आयत कि अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि नबी मोमिनों की जानों से ज़्यादा करीब हैं और उनकी अजवाज उम्मत की माएँ हैं। उम्मुल मोमिनीन सईदा खतीजा पाक सलामुल्लाह अलैहा, आपकी शोहरत जो है पूरे अरब में एक इम्तियाजी हैसियत से थी। आप ख़ानदानी रुआसा में से थी और आपका खानवादा और आपका ताल्लुक और नसब के एतबार से देखा जाए तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जाके नसब से मिलता है। आप रुआसाए कुरैश में आपका ताल्लुक था और बिजनेस के एतबार से आपका बड़ा नाम था। आपको अगर मैं तारीखी पस मंजर में चंद चीज़ें आपके सामने रखूं, वो दौर देखिए जिसे ज़माना जाहिलियत कहा जाता है, जहाँ ऐब को ऐब नहीं समझा जाता, गुनाह को गुनाह नहीं समझा जाता, शराब नोशी जहाँ आम हो और जहाँ इज्जतें महफूज ना हो, बेटियों को लोग ऐब समझ रहे हों, उस दौरान एक खातून का अपना बिजनेस चलाना कितनी बड़ी बात होगी। और सिर्फ बिजनेस नहीं चलाना, अपनी तिजारत को फरोग नहीं देना, दूसरी साथ ही साथ जो आपकी शान इम्तियाजी हमें अम्मा जी की नजर आती है कि आप उस दौरे जाहिलियत में भी लोग आपके लिए मोमिना सालेहा और मुतकिया का लकब इंतखाब किया। जैसे हम कल बात करते थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम से पहले सादी कमीन कहा जाता था, मतलब लोग उनको मानते थे उनके किरदार की वजह से। जी जी, और अम्मा जी की भी यही शान है कि उस दौरे पुर फितन के अंदर और दौरे पुर आशोब के अंदर भी अम्मा जी ने अपनी नफूस की हिफाजत फरमाई है, अपनी इज्जत की हिफाजत फरमाई है। उसकी वजह क्या है? अल्लाह तबारक व तआला की शान है, वल्लाहु युहिब्बुल मुतहिरीन। और एक जगह फरमाया कुरान में, वल्लाहु युहिब्बुल मुतहिरीन। अल्लाह खुद भी पाक पकीज़ा ज़ात है, वो सुबहान ज़ात है और पाकी को वो पसंद करता है। जिस वो ज़ात भी पाक, उसके महबूब भी पाक, ही कैसे मुमकिन था, ये कैसे मुमकिन था कि अजवाज पाक के लिए इंतखाब रब ऐसा कर ले। रब ने अपने महबूब का इंतखाब भी अजवाज मुताहरात के एतबार से पकीज़ा तरीन फरमाया। जब वाक़ इफ़्क़ हुआ, अम्मा जी सैयदा अम्मा आयशा सदीक़ा तजुबा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से लोगों ने जब बात करनी चाही, कुछ ज़ुबानें दराज होने लगीं, तो आपने अपने सहाबा से मशवरा किया, मौलाए कायनात से पूछा, अली तुम बताओ। अल्लाह वकर, मौलाए कायनात का जुमला मैं इस बात पे पेश करूँगा, मौलाए कायनात बाबे मदीनतुल इल्म में, माया हुज़ूर आप जब अपने घर से मस्जिद की तरफ आएँ, आपके नालैन में कोई चीज़ ऐसी लग जाए तो दुरान नमाज जिब्रील को भेज दिया जाता है कि मेरे महबूब के नालैन में कुछ ऐसी चीज़ ज़ाहिरन लग चुकी है, महबूब से कहें नालैन जुदा कर दें। जो रब आपके जूतों पे लगने वाली नपाकी पसंद नहीं करता, आपके काशाना है नूर में ऐसी औरत को कैसे पसंद करेगा? आपकी तमाम अजवाज पाक हैं, आपकी तमाम अजवाज ताहिर हैं, मुताहिर हैं, पकीज़ा हैं, तो ये कैसे मुमकिन है? तो अम्मा जी के हवाले से भी हम यही है कि कौन सा ऐसा शोहर होगा पूरी दुनिया में जो अपनी बीवी को मोहसिना कहे। अल्लाह अकबर। बुखारी में रवायत है कि उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला ने कहा, या रसूलल्लाह मैं जब देखती हूँ आप अम्मा जी की बात करते रहते हैं, वो बुढ़िया आपको इतनी मोहब्बत थी उनसे, वो कुरैश की बूढ़ी और दुनिया से वो जा चुकी हैं, उन अब वो आलम हिजाब में जा चुकी हैं, जाहिर है उनका भी ताल्लुक था, तो बशरी तकाजे की वजह से। लेकिन मैं कहता हूँ कि ये अम्मा आयशा सिद्दीका की भी निगाह काम कर रही थी, उन्होंने ये जुमला इसलिए कहा कि हुजूर उनकी शान में जुमला कहें, उनकी विरासत काम करती थी, उनकी निगाह काम करती थी कि मोमिनों के लिए ये जुमला उज्जत हो जाए।
आयशा उसे कुछ ना कहो इसलिए वो मेरी मोहसिना है। सरकार उन्हें मोहसिना फरमा रहे हैं। फरमाया कि उन्होंने मेरी उस वक्त तस्दीक की जब लोग मेरी तकजीब कर रहे थे, उन्होंने उस वक्त मुझ पे ईमान लाई जब लोग मेरी तकफीर कर रहे थे। तो अम्मा जी का मकाम जमाना जाहिलियत में बड़ा प्राउड नज़र आता है और बड़ा पुरअमन नज़र आता है और बड़ा ही रोशन और बैजन नज़र आता है कि उस दौर में अपनी नामूस को महफूज रखना, अपनी जान को महफूज रखना। और फिर साथ ही साथ अम्मा जी की शान देखें कि अम्मा जी तिजारत करती हैं, बिजनेस करती हैं, और सिर्फ अरब नहीं, मखसूस मक्का मदीना नहीं, शाम तक आपके काफ़िले जाते हैं, यमन तक आपके काफ़िले जाते हैं। तो आप तसव्वुर कर सकते हैं इस बात से कि उस वक्त उनका बिजनेस किस लेवल का होगा। अल्लाह साहब, अब हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा वो उस वक्त तिजारत करती थी, बिज़नेस करती थी, उनका बिज़नेस बहुत वसी भी था कि उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की अपने पैसे से, अपने कारोबार से। अगर हम उनके इस अमल की आज के दौर के से हम उसको कंपैरिजन करें तो आज जो औरतें काम करती हैं या जॉब करती हैं जो भी, उनको लोग बातें करते हैं, उनके किरदार पे किरदार कशी की जाती है, लोग इन मिसालों को क्यों नहीं देखते कि हमारे दीन में ही ये मिसालें सबसे बड़ी मौजूद हैं। बिल्कुल है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें इस हवाले से अम्मा जी की सीरत पाक हमारे लिए वाज़ दलील है। और देखें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह मेरे लिए क्या हुक्म है, मुझे क्या चीज़ इंतखाब करनी चाहिए। आपने फरमाया मुअल्लिम बनो या मुतअल्लिम बनो, या दीन सीखने वाले बन जाओ या दीन सिखाने वाले बन जाओ, कुरान सीखो या सिखाओ, या इनके मुआविन बन जाओ, तुम्हें भी वही दर्जा मिल जाएगा। अम्मा जी इस पूरी उम्मत की मुआविन है। अगर आपका बिजनेस ना होता, आपके पास मालो जर ना होता, दिरम और दानानीर ना होते, तो इस्लाम की देखें जब कोई चीज़ बन रही होती है जो उसकी बुनियाद जो है ना वो सबसे अहम होती है। अम्मा जी बुनियाद हैं इस इस्लाम की। इस्लाम की जब बिल्डिंग तैयार हो रही थी तो हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि जितना नफा जितना फायदा खदीजतुल कुबरा के माल ने मुझे दिया किसी ने दिया। बाद में देखें एक एक सौ ऊंट भी हुजूर की बारगाह में आए, हजारों बकरियां भी पेश की गईं। गजवाए हुनैन के मौके पे देखें, बाकी फतुहात के मौके, गजवाए फतह मक्का को देख लें और दीगर फतुहात जब हुई हैं, कसीर माल आया। आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें इस्लाम को और साहिब इस्लाम को उतना फायदा नफा उस वक्त नहीं हुआ जितना इब्तदाई इस्लाम में जिस चीज की जरूरत थी। उस वक्त एक एक छह की जरूरत थी और सब पेश किया है किसने, अम्मा जी ने पेश किया। जिस तरह घर बना रहे हो तो आपको उसकी बुनियाद को मजबूत करना होता है, सबसे ज्यादा पैसा तभी लगता है। जी बिल्कुल, उसी तरह जब दीन की बुनियाद खड़ी हुई थी तब सबसे ज्यादा पैसे की मालो दौलत की जरूरत थी। उस वक्त अम्मा जी ने सब कुछ पेश किया और जो है जब पेश किया तो सरकार सुबह आप जलवा फरोज हुए अपनी मसनत पे और शाम तक सब तकसीम कर दिया, सारा तकसीम कर दिया सारा माल। अल्लाह मुबशिर रहीमी साहब हमारे साथ हैं, अल्लामा मौलाना मुबशिर रहीमी साहब माशाल्लाह तशरीफ फरमा है। तो किबला क्या कहते हैं आज के मौजू के हवाले से कि औलाद की आला परवरिश जो है सैयदा पाक ने फरमाई है, आज की औरत को क्या सबक मिलता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन्नबी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्महातुहुम सदकल्लाहुल अज़ीम व सदक रसूलुहुन नबीयुल करीम। आज जो 10 रमज़ान मुबारक है, जो में विसाल हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का है। हज़रत खदीजतुल कुबरा नबी अलैहिस्सलाम की पहली बीवी है, उनसे जो औलाद हुई है हज़रत तैयब, हज़रत कासिम और हज़रत उम्म कलसूम, ज़ैनब, हज़रत फ़ातिमातुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तो उन्होंने तरबियत बहुत आला की और हाफिज़े कुरान थी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला, उन्होंने हमेशा नसीहत की, कुरान की तलावत करती, खिदमत गुजार थी। और आपका जो ख़ानदान था वो ऐसा ख़ानदान था कि कुरैश की जो कबीला था बनु असद उसमें थे, और आप मालदार में भी बहुत आला थी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो आपको मकाम बख्शा था ऐसा मकाम बख्शता था कि आपने कभी तहज्जुद नहीं छोड़ी, और आप माल के अल्लाह के रस्ते में सखावत इख्तियार करती थी, और अपनी औलाद को भी यही तरबियत करती सखावत इख्तियार। और जो घराना है वो अहले बैत का घराना, और हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला ना बचपन से ही नेक थी, और आप कभी भी बुतों की पूजा नहीं की। और जब आपकी विसाल हुई तो आपकी उम्र 64 साल थी, और फरमाया कि आप नबी अलैहिस्सलाम ने आपको अपनी चादर मुबारक दी, और चादर मुबारक से ये बहुत बड़ी सआदत है कि आप कब्र में उतारा,
तो ये बहुत बड़ी सआदत है। उसके बाद फरमाया कि आपने जो तरबियत ऐसी की तो आपकी बेटी हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला का आज भी लोग अदब और एहतराम से याद करते। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अहले बैत से देखें, अपने औलाद की तरबियत करें। यकीन जाने का हम अहले बैत से देख कर औलाद की तरबियत करेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी औलाद को उन जैसा उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक बख्शेगा इंशाअल्लाह। अच्छा अलमा साहब, एक सवाल मेरा यहाँ पे है। आपने अभी बात की अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की कि उन्होंने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के हवाले से वो जो अल्फाज कहे। अच्छा, यहाँ पे एक सवाल ये है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की मार्फत और दूसरी अजवाज की मार्फत में क्या फ़र्क है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप साबिकून अल अव्वलून में से हैं, आपकी शख्सियत हमारे लिए उस्वा कामिला है और हमारी माँ बहन बेटी के लिए एक ऐसा नमूना है, उनकी शख्सियत उस्वा कामिला तरीन कामिल तरीन उस्वा पाक है। आप देखें उनकी मार्फत देखें, मार्फत ये थी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी औलाद पाक सिवाय एक के आपके वसीले से इस दुनिया में जाहिर होती है, और जो मियाँ और बीवी के माबैन जो उल्फत के मदारिज हुआ करते हैं, अदब और एहतराम के मदारिज होते हैं, एक तरफ रिश्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जोज का है, शोहर का है, और एक तरफ उम्मती और रसूल का भी है, जहाँ वो हमें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक इफ़त माँ बीवी नज़र आती हैं, साथ ही साथ एक अदब एहतराम इश्क और मोहब्बत का उम्मती भी नजर आती है। कभी भी अदब में आपने कमी नहीं पेश की और कभी भी कोई खिदमत में कोताही नहीं की। आप देखें जब शोहर चंद दिन कहीं काम से बाहर चला जाए तो बीवी, एक नेचुरली मामला है कि बंदे के अंदर तकाजा होता है, वो गुस्से में आ जाती है, नाराजगी का यह सबब हो जाता है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में 40 रोज तक क़याम है। आप बुखारी शरीफ की इब्तदाई रवायात आप पढ़ें ना, तो उसमें एक रवायत मिलती है कि जब आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कैफियत वही का सिलसिला जारी हुआ तो आप गारे हिरा में खलवत में रहते, जब चंद अम्मा जी टिफ़न तैयार करके पेश करती हैं, या रसूलल्लाह ये आपकी ज़ादे रहा, ये लंगर है, ये खाना है, आप तनावुल कीजिएगा, आप हसवे तबीयत हसवे मिजाज जितना भी जब ख़त्म हो जाता तो आप गारे हिरा से नीचे जब जलवागार होते तो आते देखा कि आते ही अम्मा जी दूसरा टिफ़न पहले तैयार है, कोई शिकवा नहीं है, कोई शिकायत नहीं है, कोई गिला नहीं है कि आप इतने रोज लगा के आए हैं फिर आप वापस। और गारे हिरा का सफर भी कितना है, कितना सफर तय करके जाती थी। आज हमसे नहीं मतलब जाया जाता और अम्मा जी उस सेहत में उस एज में ऊपर जाया करती हैं और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाके वो हदिया पेश किया करती हैं, वो खिदमत पेश किया करती हैं वो। जी बिस्मिल्लाह, ये ब्रेक ले लेते हैं फिर इंशाल्लाह सीधी कलाम करते हैं। नाज़रीन, क्या हमें वक्त होता है एक शॉर्ट ब्रेक का, हाजिर होंगे शकीन के साथ। कि एक बात याद आ रही है कि सबसे पहले कुरान की रोशनी में और फिर कुरान में आपका जिक्र भी आया, आपकी फजीलत का जिक्र भी है कि उम्मतुल मोमिनीन का जब लकब दिया गया तो सबसे पहले उसमें हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ही तज़किरा आया। तो मैं उनकी, अच्छा फिर वेल्थ के हवाले से देखें, अभी आप लोग पहले से जिक्र कर रहे थे कि आप मालदार थी लेकिन आपने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द में आने के बाद आपका सारा कुछ आपको पेश कर दिया और इस्लाम की तरवीज के लिए पेश किया, तो एक हिसाब से आप मोसिना भी हैं इस्लाम की और अल्लाह उनके दर्जा। अच्छा, एक सवाल पैदा होता है सूफी साहब की, जिस तरह आपने बात की अलामा साहब ने भी, डॉक्टर साहब ने भी, कि माल आपने बारगाह साथ माल में पेश कर दिया। इस दौर की अगर हम बात करें ख्वातीन की, वो देखते हैं शादी होती है तो वो अपना बैंक अकाउंट अलग कर लेते हैं। मैं अगले यही कंटिन्यूटी में यही कहने लगा था आरिफ साहब, कि इससे ये भी सीखने की बात है कि मर्द ही का माल जो है ठीक है, ज़ाहिर बात है जब शादी करता है तो वो नानफका सारी जिम्मेदारी है मर्द की, और मर्द की ये शान है कि जब वो शादी करे। पीछे एक दिन हम गुफ्तगू कर रहे थे तो मैंने कहा था शादी करना ही नहीं, शादी निभाना भी मर्द की जिम्मेदारी है, और लिहाजा वो सोच समझ के दूसरी शादी पे जाए। तो लेकिन इस सूरत में देखिए, एक जहाँ शोहर को ये तमाद मिलता है कि बीवी की आने वाली वेल्थ जो है उसकी तरफ से आने वाला जो रिस्क है वो भी हलाल है और लिया जा सकता है। हमारी सोसाइटी तो ये ना कि आदमी मर जाता है, खप रहा है, रोज़ी कमाने के लिए लगा हुआ है, और एक गैरत सिखाई जाती है। हमें अपनी सोसाइटी की, मशरकी सोसाइटी की बात कर रहा हूँ कि बीवी से कुछ नहीं लेना चाहिए, और अगर बीवी से ले ले तो दोनों की ज़िंदगी आसान हो जाएगी और औलाद की ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आपने बात छेड़ी तो मैं कितने ही ऐसे जोड़ों को जानता हूँ कि खातून ने अगर कहीं मुलाजमत की है और साथ घर में निभाया है
या उसके किसी एक बच्चे की फी दी या किसी एक घर का पोर्शन किया, तो वो उसका एहसान ही नहीं जाता। उनकी बाहमी जो एक अज़वाजी तअल्लुकात में एक मोहब्बत या एक दोस्ती का आंसर है, वो इस बात पर ख़त्म हो जाता है कि हमारे यहाँ की औरत ने ये समझ लिया है कि मैं अगर कमाती हूँ और शौहर को देती हूँ या शौहर के अहले खाना पे, मैं माज़रत चाहता हूँ, बस मैं जी शौहर के अहले खाना पे खर्च कर देती हूँ तो ये कोई बहुत बड़ा एहसान है, ये मेरे साथ जुल्म है, ये भी कहानियाँ मौजूद हैं। आपने दुरुस्त कहा। इसका एक पहलू ये भी है, मैंने इसको देखा भी है कि जब औरत अपना घर चला रही है हमारी सोसाइटी में आजकल, वो अपना घर भी चला रही है, अपने बच्चों की फीस भी दे रही है, अपने शौहर के साथ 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 वो चल रही है, लेकिन उसका एहसान को माना भी नहीं जाता। ये कहा जाता है अगर तुम कर रही है तो कौन सा एहसान कर रही हो, अपने बच्चों की, तुम्हारे भी तो बच्चे है ना, असल बात ये कि तो ये सवाल उठा दिए जाते हैं। असल बात ये कि आप दो साथियों के साथ बैठ के कई दफा मैं तो स्टीमेंट पे जाता हूँ और बात कर दे, तो बदनसीबी ये आयशा के हमारी सोसाइटी में कोई भी बंदा लर्नर्ड ही नहीं है। यही तो वजह है कि मोटिवेशनल स्पीकर्स का इजाफा होता जा रहा है। अगर हम सारे मोटिवेटेड हों, सारे सीखे हुए हों, और अदाब जिंदगी जो है, अदाब जिंदगी वो तो हर शख्स में सीखना जरूरी है, उसका स्कूल से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से ताल्लुक ही नहीं है। बिल्कुल। और जैसे कि अभी अलामा साहब आपने कहा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो मेरी मोहसिना है, मतलब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज को तस्लीम कर रहे हैं कि वो मेरी मोहसिन है, उन्होंने मेरी बहुत मदद की। एक औरत के लिए ये चीज बहुत बड़ी होती है कि उसका शौहर इस चीज को एक्सेप्ट कर रहा है कि वो उसके किए को मान रहा है कि मेरी बीवी ने मेरे लिए किया, और ये बहुत बड़ी बात होती है। कहने दिल बड़ा हो जाता है बीवी का, ये बात अगर शौहर उसे कह दे कि आप मेरी मोहसिना। यहाँ पे एक और बात मैं ज़मीन पर नज़र कर दूँ, अलामा तशरीफ़ फरमाए कि झूठ जो है वो तीन जगह बोलना जायज है, तो उसके अंदर एक ये भी है अगर बीवी को खुश करने के लिए अगर आप उसे कह देंगे, ठीक है, इस्लाम को ना असल में देखें, इस्लाम कैसा हुस्न दे रहा है कि आप उसे खुश करने के लिए बात करें, वो अगर खुश हो गई है तो वो भी यानी कि इस्लाम उसको खुश आए, लेकिन अगर बीवी ने सुलह करवा दी है, आप उसके उस चीज को एहसान को मान लें कि हां बीवी ने मेरी मदद की है, नहीं मानना चाहिए, ये हमारे दीन का हुस्न है, ये दीन का हुस्न है। इस जमाना हमारी सोसाइटी में ये होता है ना, बस मर्द ही सब कुछ है, मर्द को ही बस। अच्छा, यहाँ पे आपके सवाल से एक सवाल कि आपने कहा कि सरकार तशरीफ लाते तो टिफिन आप तैयार कर लेती, ठीक है, आप देखें कि मालदार खातून भी हैं, बिजनेस भी करती हैं, घरदारी भी कर रही है, जाके यहाँ पे एक और तबका है जो कहता खाना खुद गर्म कर लो, ठीक है ना, ये भी एक हमारे सोसाइटी का एलिमेंट है जो हमें जरूरत है। इस तरह सूफी साहब ने कहा यहाँ तालीम करना चाहिए। अल्लाह मुशीर रहीमी साहब हमारे साथ हैं, आप क्या फरमाते हैं फी जमाना अगर हम सैयदा पाक की सीरत पाक को देखें तो हमें क्या सबक मिलता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, हमारी माँ सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सीरत को देखें, फिर उनकी वालदा मोहतरमा सैयदना खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला नू, माशाल्लाह उनकी भी सीरत बहुत आला है। और आपने हमेशा इखलाक के पैकर हैं, आपने औरत को ये दर्स दिया कि जो मियाँ उसकी खिदमत करें। और नबी अलैहिस्सलाम बड़ी मोहब्बत फरमाते थे, हत्ता कि कब भी कोई चीज़ ज़िबा करते तो आप उनकी सहेलियों को गोश्त पहुँचाते, इसलिए कि आपको बड़ी मोहब्बत थी, तो आपने पूरी ज़िंदगी अल्लाह की रज़ा के लिए इखलाक के साथ आपके साथ मोहब्बत करके फिर उसके बाद आपकी खिदमत की। जब आप नबी अलैहिस्सलाम को कोई भी परेशानी आती तो आप उनको दर्स देती, मशवरा देती, और आपने हमेशा सबसे ज़्यादा उनसे मोहब्बत भी की है। और पहलू भी ये है कि हमें भी बीवियों को भी चाहिए कि मियाँ से मोहब्बत करें। अल्लाह सब माओं को, बेटियों को अल्लाह ताला समझ अता फरमाए, आमीन। अच्छा जी, आज हम बात कर रहे हैं सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा आपके हवाले से, और यह गुफ्तगू से हम सरूर तो ले रहे हैं, हमारी बहन बेटी हैं और लाइबा हमारे साथ हैं, तो हम चाहते हैं कि हम नाते पाक शामिल कर लें प्रोग्राम के अंदर। बिस्मिल्लाह करें। ए सब्ज गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त निजा आए दीदार अता करना, ए नू